मानसून के असरात मुल्क के बड़े हिस्से में नजर आ रहे हैं। महकमा मौसमियात ने 27 अगस्त को उत्तर प्रदेश और बिहार समेत 14 रियासतों में शदीद बारिश और तेज हवाएं चलने का अलर्ट जारी किया है। महकमे के मुताबिक कुछ इलाकों में 70 से 80 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। कुछ रियासतों में ज़ालाबारी और बिजली गिरने का भी खदशा जाहिर किया गया है। पहाड़ी रियासतों में अगले चंद घंटों तक मुश्किलात का सामना रहेगा। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में शदीद बारिश के साथ लैंडस्लाइडिंग का भी खतरा है। घने जंगलात और हसास इलाकों में जाने से आवाम को गुरेज करने का मशवरा दिया गया है। IMD के मुताबिक शुमाल मशरक़ी आसाम और उसके आसपास के इलाकों में हवाओं का साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना हुआ है। इसके अलावा शुमाल मगरबी मध्य प्रदेश और उसके आसपास के इलाकों में भी हवाओं का असर देखा जा रहा है। इन दोनों मौसमी निज़ामों की वजह से मशरक़ी, शुमाल मशरक़ी, वस्ती और शुमाल हिंदुस्तान की कई रियासतों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश में भी इजाफा हो सकता है।